जय श्री राम। आज हनुमान जन्मोत्सव है। हनुमान जी के जन्म की सबको बधाई। सच में आज के दिन यह धरा पावन हो आई। राम का नाम लो, चाहे बजरंगी का नाम लो, एक जैसे भाव दिल के अंतःकरण से ऐसे निकलते हैं जैसे किसी गंगोत्री से कोई गंगा बह रही हो। करती हूँ स्मरण में हनुमान का, करती हूँ स्मरण में हनुमान का, पूजा श्री राम की हो जाती है। भक्त आराध्य का इतना गहरा नाता, यह बात मेरी समझ को आती है। जहाँ भी नाम लिया श्री राम का, हनुमान का नाम तो समझो अपने आप ही आ गया। राम और हनुमान की बातें जब भी हम करते हैं तो आप अपने व्यक्तिगत अनुभव से देखना, जैसे आपका चित्त शुद्धि हो गई हो, विकार कहीं सोने चले जाते हैं और सद्गुण बिन बुलाए आ जाते हैं, है ना। काम, क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, अहंकार सब बह जाते हैं। जैसे बारिश की बूंदों में कितनी ही धूल क्यों ना हो, सब बह जाती है। ऐसे ही श्री राम और श्री हनुमान जी का नाम लेने से चित्त शुद्धि हो जाती है। जरा झांक कर देखना अपने अंतःकरण के गलियारों में, जहाँ राम दिखेंगे वहाँ हनुमान भी होंगे आपके विचारों में। तो भक्त आराध्य का इतना गहरा, इतना पावन नाता। एक बात जो मेरी समझ को समझ में आती है, ये जो रामचरित्र मानस है ना, ये हमें जीवन के हर मोड़ पर कुछ ना कुछ सिखाती है। ये हमारी समझ में कमी रह जाती है, जो हमें कई बातें समझ नहीं आती हैं और उस उच्चारण को हम अपने आचरण में जब तक नहीं लाते तब तक किसी भी बात का कोई अर्थ नहीं है। आपने बचपन में रामायण देखी होगी, रामानंद सागर जी की रामायण, जिस रामायण के लिए मेरे पास कोई शब्द ही नहीं है। जाने ईश्वर धरा पर उतर आया होगा जब वह रामायण बनी होगी। जनमानस के अंतःकरण में उस रामायण के जो छाप है, वो मैं कहती हूँ कितनी ही पीढ़ियाँ आएंगी जाएंगी, लेकिन वह छाप हमेशा ही रहेगी। जब जिंदगी में, ये जिंदगी है, समस्याएं तो रहेंगी, लेकिन जब रामायण पढ़ोगे और रामायण के हर कैरेक्टर को हम ध्यान से देखते हैं, आप हनुमान जी का चरित्र उठा लीजिए, इससे पावन कैरेक्टर मुझे तो कोई नज़र नहीं आता। ना कोई अहंकार है, ना विकार है, महाबलशाली है, विवेक है, शांति है, संतुष्टि है, विनम्रता है, सादगी है, क्या नहीं है हनुमान जी के चरित्र में। तो आज मैं यही चाहूँगी कि हनुमान जन्मोत्सव पर अगर हम उनके चरित्र के कुछ अंश भी अपने व्यक्तित्व में धारण कर लेंगे तो हमारा यह जीवन सार्थक हो जाएगा। दिल से बोलो जय श्री राम, रघुपति राघव राजा राम।